हेलो दोस्तों, वीडियो लास्ट तक देखो, बहुत मज़ेदार है। फ्रेंडशिप, रिलेशनशिप, मैरिज, चलो तीनों को देख लिया। लेकिन अब ये क्या करेगा? ओ भाई, भाग क्यों गया? कुछ तो एक चुनना था इसमें। ये मैरिज वाली इधर है। ओहो, अब यहाँ पे कौन आएगा? ये भी मैरिज, अरे मतलब इसका पीछा शादी कराएगा है। यहाँ नुकाब, इसे शादी तो करना है नहीं, बेचारा भाग रहा है। रुको जरा। इसको रिलैक्स फील होगा। यहाँ भी इसको, अरे बाप रे, लगता है इसे मरना ही पड़ेगा। शादी थे ओ भाई साहब, अब तो मर गया लोग।